हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, अगर आपके भी पास कोई कॉल कर रहा है या फिर आप किसी के पास कॉल कर रहे हैं तो आपका आवाज़ नहीं आ रहा है, उधर से आवाज़ नहीं आ रहा है, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर पाएंगे। आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं विदाउट टाइम वेस्ट के। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, आपके अगर फ़ोन पे किसी का आवाज़ नहीं आ रहा है तो इसके लिए आपको सबसे पहले आपको अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा ऐप्स का। इसी ऐप्स वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। ऐप्स वाले ऑप्शन पे जैसे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, अगर आप में ऐप मैनेजमेंट दे रहा है या फिर ऐप मैनेज का ऑप्शन देखने को मिल रहा है तो आपको सिंपली उसी पे क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको अपने फ़ोन डायलर को यहाँ पे ढूंढ लेना है। तो चलिए मैं अपने गूगल यहाँ पे अपने फ़ोन डायलर को यहाँ पे सबसे पहले मैं अपने ढूंढ लेता हूँ। आप भी यहाँ पे ढूंढ लीजिएगा। ढूंढने के बाद फ्रेंड्स, आपको सिंपली आपको उसी पे क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको फोर्स स्टॉप का ऑप्शन देखने को मिलेगा। इस पर आपको क्लिक करके फोर्स स्टॉप ओके कर दीजिएगा। देन उसके बाद यहाँ पे आपको स्टोरेज एंड कैचेज का ऑप्शन देखने को मिलेगा। इस पर आपको क्लिक करके यहाँ पे आपको क्लियर स्टोरेज का ऑप्शन मिलेगा या फिर क्लियर ऑल डाटा का ऑप्शन मिलता होगा। तो सिंपली आपको उस पर क्लिक करके यहाँ पे डिलीट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। देन उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको सेकंड नंबर पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा परमिशंस का। जैसा कि आप देख सकते हैं, इसी परमिशंस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको देख लेना है, अगर कोई परमिशन आपका नॉट अलाउड में है तो आपको इसको अलाउड कर देना है। सबसे जानकारी के लिए मैं आपको बता दूं, अगर आपका म्यूजिक एंड ऑडियो अगर ये आपका नॉट अलाउड ऐसे होगा तो आपको इसको अलाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद फ्रेंड्स, आपका प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। और एक काम और लास्ट में कर लीजिएगा, आपको अपने नोटिफिकेशन को कुछ इस तरीके से स्लाइड करिएगा और आपको अपने फ़ोन को थोड़ी देर के लिए एरोप्लेन मोड में डाल दीजिएगा। उसका थोड़ी देर बाद आपको इसको निकाल देना है। उसके बाद एक काम और करिएगा, आपको अपने फ़ोन की सेटिंग को फिर से ओपन करने ला है। सेटिंग को ओपन करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको सेकंड नंबर पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा नेटवर्क एंड इंटरनेट का। अगर आप में मोबाइल नेटवर्क एंड इंटरनेट का ऑप्शन होगा तो सिंपली आपको उस पर क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको सेकंड नंबर पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा सिम कार्ड एंड मोबाइल नेटवर्क का। तो सिंपली आपको उस पर क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको ये करना है, आपको जिस नंबर में जिस सिम में आपके ये प्रॉब्लम आ रही है उस सिम को सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा एक्सेस पॉइंट नेम्स का। तो सिंपली आपको एक्सेस पॉइंट नेम वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको ऊपर के साइड में 3 डॉट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, नहीं तो आप में नीचे देखने को मिल जाता होगा रीसेट का ऑप्शन। तो आपको इसी 3 डॉट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पे आपको रीसेट टू डिफॉल्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद फ्रेंड्स, रीसेट डिफॉल्ट एपीएन सेटिंग कंप्लीट, मतलब आपके नेटवर्क से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम रहा होगा वो आपका रीसेट कर दिया जाएगा और आपके फ़ोन में अब आसानी से किसी के पास आप कॉल करेंगे तो आवाज़ आसानी से आएगा। और लास्ट काम और आप एक कर लीजिएगा, आपको अपने पावर बटन को 2 से 3 सेकंड तक प्रेस करके रखिएगा। देन यहाँ पे आपको रीस्टार्ट और रीबूट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आपको अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट या फिर रीबूट कर देना है। इतना करने के बाद फ्रेंड्स, आपका प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप भी इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये रही छोटी सी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।